गाइस वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल गाइस। आज का हमारा वर्कआउट है कप्स का वर्कआउट, जो गाइस लेग्स का ऊपरी मसल्स जो होता है, लेग्स का मसल्स होता है, उसका वर्कआउट है गाइस। लेग्स मसल से कप्स कहते हैं गाइस। ये इस प्रकार वर्कआउट किया जाता है। एडी को थोड़ा उठाना है, थोड़ा नीचे करना है गाइस, अप डाउन इस प्रकार आपको परफॉर्म करना है गाइस। ये आपका कप का बहुत ही अच्छी वर्कआउट है और बहुत ही स्ट्रेंथ है। अगर आप कुछ भी अगर स्टैंड वगैरह प्रैक्टिस करते हैं तो ये वर्कआउट ज़रूर कीजिए, क्योंकि इसमें आपका स्ट्रेंथ होगी, लेग्स एडी में स्ट्रेंथ होगी आपको बहुत ही अच्छा, और एडी में आपको चोट नहीं लगेगी। ये वाला अगर वर्कआउट करते हैं तो आपको ये कप्स का वर्कआउट कैसा लगा, लाइक कीजिए, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।